नमस्कार मु डॉक्टर रंजित कुमार जोशी सीनियर कंसल्टेंट पेडियाट्रिक न्यूरोलॉजी अपोलो हॉस्पिटल भुवनेश्वर आपण मानक कफ विषय कहबी। कफ साधारणतः कौन होता है गोटे बॉडीर गोटे रिएक्शन जो थी कि एनी फॉरेन बॉडी आई मीन टू से मैंने सपोज तो म्यूकस है कि किसी एलर्जी जहाँ भी कफ है से बाहर करने चेष्टा करे। कफ लोअर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी हुए एवं थ्रोट इन्फेक्शन जोटा कि फेरिंजाइटिस रे मध्य कफ होता है कहीं कफ रिसेप्टर गुड़ाक थ्रोट रे अच्छा। तो साधारणतः कफ हो माने तार अर्थ नुह कि चेस्ट रे इन्फेक्शन अच्छी। तो छोट छुआंकर नाजल ड्रिप होकर कफ स्टार्ट होता है। नाकरे पानी अच्छी सिंगाणी बाहर एवं नाकर ट्रिकल कर पोस्टोफेरिंग्स को एवं से कफ को इंड्यूस करता है। तो आम मैंने प्रतिथर कफ पाई जे गोटे जिनस ट्रिटमेंट हम सेटा नुहे। साधारणतः सपोज धरत नाजल कंजेशन अच्छी छुआर नाकर पानी बाहर एवं कफ हो जगह आप नाजल सलाइन ड्रप्स ता सागर किसी एंटी एलर्जी ट्रिटमेंट कले से कफटा भल हुए। बहुत टाइम कौन हुए छुआंकर नाक बंद थी खासुव छुआ अधा रात उठिक काशब तार कारण हूँ थ्रोट ड्राइनेस। तो नाक बंद थी छुआ पार्टी मेला करके शुंती एवं जो थी कि आपंकर थ्रोटा ड्राए होता है एवं कफ इंड्यूस होता है। से जगह नाकटा फिटेबाटा हूँ मोस्ट इंपोर्टेंट जिनस जो जगह नाकटा फिटिले छुआर कफ हेनी नाक बाटे निश्वास नब पार्टीटा बंद कर निश्वास नब। तो कफ जो जगह आपंकर फेरिंग्स इरिटेट करते से जगह एंटी एलर्जी रे भल होता है। किंतु किसी केस रे लो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जोटा कि चेस्ट रे इन्फेक्शन कहतु कि चेस्ट री साधारणतः सिंपल वायरल इन्फेक्शन होकर कफ होता है। एलर्जी कफ थाए जो जगह चेस्टा क्लीयर थाए किंतु एलर्जी कफ होकर किछिटा म्यूकस बाहरी थाए। तो से हिसाब से डिपेंड कर कफ्र डिफरेंट प्रकार मेडिसिन अच्छी जोटा डिपेंड कर को प्रकार कफ अच्छी कौटू इंड्यूस होती। तो कफ्र ट्रिटमेंट से हिसाब से डिफरेंट प्रकार आसता है। किसी छुआंकर जो मान एलर्जी अच्छी से मैंने बहुत काशती राति अर्ली मॉर्निंग काशती एवं मझे मझे पेली होती हुईजिंग हुए से जगह कफ्र ट्रिटमेंट इज डिफरेंट। जो जगह तार ट्रिटमेंट ऑफ चॉइस इज नेबुलाइजेशन जो जगह आप लिवोसाल्ब्यूटामोल है कि बुडेस्टोनाइट है जोटा आमर सेटा को नेबुलाइजेशन आकार यूज करने को पड़ी था डिपेंडिंग ऑन द चेस्ट कंडीशन। तो प्रतिथर कफ्र गोटे गोटे अलग अलग ट्रिटमेंट एवं तार कज को खोजिकी आम ट्रिटमेंट करवा दरकार। धन्यवाद।